आप सुन रहे हैं SBS हिंदी। अपने रेडियो पर हर शाम सुनिए हमारा कार्यक्रम। आप हमारा कार्यक्रम हमारी वेबसाइट पर और SBS मोबाइल ऐप द्वारा सुन सकते हैं। sbs.com.au/hindi पर जाएं। नमस्कार। शनिवार 8 नवंबर के लिए यह है न्यूज़ फ्लैश और मैं हूं अनीता बरार। पूर्व लेबर नेता और फेडरल मंत्री ग्रैम रिचर्डसन का 76 वर्ष की आयु में इन्फ्लुएंजा और निमोनिया से कई हफ्तों तक जूझने के बाद निधन हो गया। रिचर्डसन 1990 के दशक में पॉल कीटिंग सरकार में परिवहन मंत्री और पर्यावरण मंत्री रहे थे और पार्टी के दक्षिणपंथी धड़े में लेबर पार्टी के पावर ब्रोकर के रूप में जाने जाते थे। सिडनी के दक्षिण पश्चिम में घरेलू हिंसा की एक शिकायत के दौरान चाकू लगने के बाद एक पुलिस अधिकारी की हालत गंभीर लेकिन स्थिर है। न्यू साउथ वेल्स पुलिस का कहना है कि ये अधिकारी ग्रासमेर स्थित एक घर में उन लोगों में से एक था जिन्हें एक व्यक्ति द्वारा कथित तौर पर हिंसा संबंधी आदेश का उल्लंघन करने की सूचना मिली थी। कथित चाकूबाजी के मामले में एक व्यक्ति पर आरोप लगाया गया है। मेलबर्न के दक्षिण पूर्व में एक टबैको शॉप में 6 हफ्तों में तीसरी बार आग लग गई। आग की भयावहता के कारण दमकल कर्मियों को आसपास के अपार्टमेंट के निवासियों को बाहर निकालने में मदद करनी पड़ी। डिटेक्टिव सार्जेंट ग्रांट लुइस का कहना है कि पुलिस कम से कम 3 लोगों की तलाश कर रही है जिन पर परिसर के अंदर एक ज्वलनशील तरल पदार्थ में आग लगाने और फिर 2 अलग-अलग कारों में भाग जाने का संदेह है। उनका कहना है कि समुदाय को चिंता करने की कोई बात नहीं है। डेनमार्क ने 15 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने की योजना की घोषणा की है। ये एक ऐसा कदम है जिसकी व्यापक रूप से उम्मीद की जा रही थी, क्योंकि प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन ने पिछले महीने संसद में अपने उद्घाटन भाषण में युवाओं के मानसिक स्वास्थ्य को लेकर चिंताओं के चलते बच्चों के लिए सोशल मीडिया पर प्रतिबंध लगाने का आह्वान किया था। संसद में अधिकांश दलों ने औपचारिक मतदान से पहले इस योजना का समर्थन करने का संकेत दिया है। ऑस्ट्रेलिया के टीकाकरण फाउंडेशन द्वारा की गई एक जांच में पाया गया है कि देश में केवल कुछ ही अस्पतालों ने टिटनेस से ग्रस्त घावों वाले रोगियों के लिए काली खांसी यानी वूफिंग कफ इससे युक्त बूस्टर का स्टॉक रखा है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य दिशा निर्देशों में आपातकालीन विभागों को इस बीमारी से सुरक्षा बढ़ाने के लिए नियमित घाव प्रबंधन में इस संयुक्त टीके का उपयोग करने की सलाह दी गई है। पिछले 2 वर्षों में इस बीमारी के अब तक के सबसे अधिक 80,000 मामले दर्ज किए गए हैं। UNSW के किर्बी संस्थान में वैश्विक जैव सुरक्षा प्रमुख रेना मैकिंटायर का कहना है कि काली खांसी शिशुओं के लिए घातक है, लेकिन वयस्कों में भी गंभीर जटिलताएं पैदा कर चुकी है। और NDTV से मिले समाचार के अनुसार भारत में आज 4 नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का उद्घाटन किया गया। 4 में से 3 ट्रेन उत्तर प्रदेश से चलेंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में हरी झंडी दिखाकर इनका शुभारंभ किया। एक ट्रेन को मोदी ने वाराणसी स्टेशन से सीधे रवाना किया, जबकि 3 ट्रेन का शुभारंभ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया गया। नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन लखनऊ से सहारनपुर, फिरोजपुर से दिल्ली, बेंगलुरु से एर्नाकुलम और वाराणसी से खजुराहो के बीच चलाई जाएंगी। अन्य समाचारों और समुदाय के समाचारों के लिए आप हमारी फेसबुक और हमारे वेब पेज sbs.com.au/hindi से जुड़े रहें। न्यूज़ फ्लैश समाप्त हुआ। SBS रेडियो से डाउनलोड करने के लिए आपका धन्यवाद। हमारा पूरा कार्यक्रम आप कैसे सुने, इसके लिए sbs.com.au/hindi पर जाएं।